हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। दोस्तों, कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि हीट लोड पे वीडियो बनाइए, चिल्ड वाटर पे वीडियो बनाइए। तो मैं दोस्तों बताना चाहता हूँ कि इस चैनल पे एचवीएसी डिजाइन एंड ड्राफ्टिंग से रिलेटेड सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे। और ऐसा नहीं है दोस्तों कि आज मैं कंडेंसर या इवेपोरेटर की बात कर रहा हूँ तो कल मैं चिल्ड वाटर डिजाइन पे बात करूंगा। ऐसा नहीं है दोस्तों, ये मेरा पूरा पर्टिकुलर सिलेबस है और हम स्टेप बाय स्टेप इसको सीखेंगे। और दोस्तों, दूसरी बात ये है कि मेरे वीडियो बहुत ज़्यादा फैंसी नहीं होंगे। मेरा मकसद यही है आपको कुछ सिखाना, जो भी मैंने कुछ सीखा है इंडस्ट्री में, उनको वीडियो के फॉर्म में आपको सिखाता रहूँगा। तो दोस्तों, आज का जो सिलेबस है वो मैं बता देता हूँ कि क्या क्या सिलेबस हम इसमें कवर करेंगे जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे। तो अभी हम दोस्तों, हमारे जो वीडियो आ रहे हैं वो एचवीएसी बेसिक्स पे आ रहे हैं, जिसमें हम थर्मोडायनामिक्स के कुछ लॉज आगे पढ़ेंगे, फ्लूइड मैकेनिक्स के हैं जो कि यूज होते हैं, जिनको जानना जरूरी है। ऐसे नहीं है कि आप आपने डिजाइन शुरू कर दिया। और रेफ्रिजरेंट जो भी यूज होते हैं, R22, R410, ये बहुत सारे तरह तरह के रेफ्रिजरेंट जो यूज होते हैं, उनकी प्रॉपर्टी होती है, उनका एक बॉइलिंग पॉइंट होता है, कंडेंसिंग पॉइंट होता है, तो उनको भी हम आगे सीखेंगे। उसके बाद सेक्शन ए में हम क्या क्या पढ़ेंगे, एचवीएसी बेसिक्स पढ़ेंगे हम, जो कि अभी हम सीख रहे हैं। उसके बाद हम हीट लोड पे मूव करेंगे। कूलिंग लोड, ये अलग अलग टाइप के होते हैं दोस्तों, एक ही चीज नहीं है। हीट लोड कैलकुलेशन अलग चीज है और कूलिंग लोड कैलकुलेशन अलग चीज है। और इसमें भी हम मैनुअल कैलकुलेशन करेंगे, बाय सॉफ्टवेयर करेंगे, जिसमें हम हैप का यूज करते हैं। एक्सेल सीट में भी हम करेंगे। तो ये तीनों चीजों में बताऊंगा आगे आने वाली वीडियो में। सेक्शन 2 में हम मूव करेंगे दोस्तों डक्ट डिजाइन की ओर, जो कि इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। अगर कोई ऐसा कॉमर्शियल बिल्डिंग है या कोई रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, तो वहाँ पे अगर कोई डक्टिंग सिस्टम लग रहा है तो वहाँ पे डक्ट डिजाइन करना पड़ता है हमें। तो वहाँ पे हम डक्ट डिजाइन करेंगे। अब डक्ट डिजाइन की डक्ट पे एक वीडियो मेरी आ चुकी है ऑलरेडी। डक्ट क्या होते हैं, कौन से मटेरियल के बने होते हैं, वो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। उसके बाद हम इसके 3 मेथड है, वेलोसिटी रिडक्शन मेथड, इक्वल फ्रिक्शन मेथड, स्टैटिक रिगेन मेथड। वेलोसिटी रिडक्शन मेथड में क्या होता है कि हमारी जब एचयू से डक्ट निकलती है तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वेलोसिटी को हम रिड्यूस करते जाते हैं। इक्वल फ्रिक्शन मेथड में हम एक फिक्स फ्रिक्शन ले लेते हैं, 0.08 लेते हैं ज्यादातर। और इस तरीके से हम इक्वल फ्रिक्शन मेथड से हम डिजाइन करेंगे। आगे हम पूरा डिटेल में इसमें बात करेंगे अच्छे से। उसके बाद स्टैटिक रिगेन मेथड, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, यूज कम होता है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है। उसके बाद इसी में आगे हम पढ़ेंगे सिलेक्शन ऑफ डक्ट गेजेस एज पर मैकना स्टैंडर्ड। ऐसा नहीं है दोस्तों कि आपने कोई डक्ट सिलेक्ट कर ली है 600 बाई 300 की, और आपका जो भी सेल्स इंजीनियर है आपकी कंपनी का, वो किसी शॉप पे पहुंच गया और वो कह रहा है कि भैया मुझे 600 बाई 300 की डक्ट चाहिए। ऐसा नहीं है। सबसे पहले आप डक्ट के डिजाइन करेंगे तो उसका स्क्वायर मीटर फाइंड आउट किया जाएगा। उसके बाद फाइंड आउट किया जाएगा उसी से कि ये कितने गैस का होगा। तो उस गैस को बोलना यहाँ पड़ता है कि भैया इस गैस का हमें डक्ट चाहिए इतना स्क्वायर मीटर का। तो इसलिए गैस भी इंपॉर्टेंट है। इसका हम सिलेक्शन क्राइटेरिया आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अच्छे से। उसके बाद प्रेशर लॉस कैलकुलेशन, ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रेशर लॉस होता है डक्ट में, कितना लॉस होता है, कैसे लॉस होता है, और इसका क्या फॉर्मूला है, वो भी हम आगे सीखेंगे। आगे बात करेंगे एस्पेक्ट रेशियो की। बहुत इंपॉर्टेंट है एस्पेक्ट रेशियो। रनिंग कॉस्ट पे इफेक्ट पड़ता है अगर हम इसका प्रॉपर सिलेक्शन नहीं कर पाएंगे। इसलिए एस्पेक्ट रेशियो को भी हम आगे आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे अच्छे से। उसके बाद हम साइट इंस्टॉलेशन, कैसे कैसे साइट में इंस्टॉलेशन होता है डक्ट का, कितना कितना हैंगिंग बोल्ट लगते हैं, कैसे इसका इंस्टॉलेशन करते हैं, इंसुलेशन कैसे होता है, इसका सारा चीज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आगे हम बात करेंगे चिल्ड वाटर सिस्टम की, जिसमें हम चिल्डर के बारे में पढ़ेंगे, डिफरेंट टाइप ऑफ चिल्डर, इनका सिलेक्शन कैसे करते हैं। दूसरा पॉइंट है इसमें सेल एंड ट्यूब टाइप हीट एक्सचेंजर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। प्राइमरी पंप क्या होता है, सेकेंडरी पंप क्या होता है, इन सब के बारे में, इनका सिलेक्शन कैसे होता है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिटिंग्स जो कि वाल्व होते हैं, वाल्व, स्ट्रेनर,
यूज़ होते हैं। तो कहाँ पे कौन सा वाल्व यूज़ करना है, स्ट्रेनर हमें कहाँ पे देना है, चिल्ड वाटर का जो सर्किट होता है उसमें स्ट्रेनर हमें कहाँ देना है, क्यों देना है, क्या होता है स्ट्रेनर, तो ये सब चीज़ हम डिस्कस करेंगे। आगे बात करेंगे एचपी कैलकुलेशन ऑफ पंप, यानी कि हॉर्स पावर, यानी कि पंप का हॉर्स पावर कितना होना चाहिए, हमारी बिल्डिंग का लोड कितना है, तो उस पंप से हम कितना पानी को कितने वाटर को हम पंप करेंगे, तो उसके लिए हमें कितने एचपी का लेना पड़ेगा पंप। तो ये सब चीज़ का हम आगे डिस्कशन करेंगे। इसमें आगे बात करेंगे हम जीपीएम की, जिसका फुल फॉर्म होता है गैलन पर मिनट। इसका हम कैलकुलेशन करेंगे, यानी कि चिल्लर में हमें कितने गैलन पानी देना होगा, तो ये सब चीज़ का हम कैलकुलेशन करेंगे एज पर फॉर्मूला। आगे कूलिंग टावर की बात करेंगे अच्छे से डिटेल में। एक्सपेंशन टैंक क्या होता है, इसका साइजिंग कैसे करते हैं, तो एक्सपेंशन टैंक के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद आगे हम बढ़ेंगे तो हम मशीन सिलेक्शन पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। यानी कि हम सेक्शन डी में बात करेंगे मशीन सिलेक्शन की, AHU, FCU, FAHU। HU पे मेरा ऑलरेडी एक वीडियो आ चुका है, HU क्या होता है, तो अगर आपने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज़रूर देखिए। उसके बाद FCU की बात करेंगे, FHU फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट, फैन कॉयल यूनिट, एयर हैंडलिंग यूनिट। तो इन सब का सिलेक्शन कैसे करते हैं तो उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। प्राइमरी पंप एंड सेकेंडरी पंप का सिलेक्शन कैसे करते हैं हम, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। चिल्डर का सिलेक्शन कैसे करते हैं इसके बारे में जानेंगे। कूलिंग कॉइल का सिलेक्शन कैसे करते हैं, कितना लेंथ होना चाहिए कूलिंग कॉइल का, कितना लोड है बिल्डिंग का, उसके अकॉर्डिंग हम कूलिंग कॉइल का सिलेक्शन करेंगे। आगे हम बात करेंगे VRV VRF की। और VRV का जो इन्वेंशन किया था डाइकिन कंपनी ने किया था 1982 में, और उसके बाद उसने VRV को रजिस्टर्ड कर लिया था VRV के नाम से। तो इस कंसेप्ट को तो लोग यूज़ करते हैं, लेकिन इसका नाम नहीं यूज़ कर सकते हैं VRV को। ये डाइकिन का ट्रेडमार्क है, डाइकिन ने इसका ट्रेडमार्क लिया हुआ है, तो लोग इस एक अदर नाम से यूज़ करते हैं VRF, यानी कि दोनों का कंसेप्ट सेम है बट नाम अलग अलग है। इसमें होता क्या, थोड़ा सा बता देता हूँ। इसमें आउटडोर होता है, आउटडोर से हम रेफनेट के ज़रिए इंडोर तक हम पाइपिंग करते हैं, कॉपर पाइप का हम यूज़ करते हैं। तो इन पाइप का जो सिलेक्शन होता है, एक लिक्विड लाइन होती है, गैस लाइन होती है। इसका हम सिलेक्शन कैसे करते हैं वो सब हम पढ़ेंगे। रेफनेट का सिलेक्शन कैसे करते हैं, रेफनेट जो है कितने का लेना है, हमें कैसे लेना है, इसका सिलेक्शन जो है हम पढ़ेंगे। सारी चीज़ें इसमें आगे डिस्कशन करेंगे। आगे बढ़ेंगे तो हम क्लीन रूम डिज़ाइन पे भी पढ़ेंगे। क्लीन रूम में क्या होता है कि एयरबॉर्न पार्टिकल को कंट्रोल करना पड़ता है एज पर एप्लीकेशन। डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशन में इसका यूज होता है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हो गया, हॉस्पिटल हो गया, या बहुत सारे LCD वगैरह जहाँ पे बनते हैं, तो वहाँ पे एयरबॉर्न पार्टिकल को कम करना पड़ता है, कंट्रोल करना पड़ता है। तो वहाँ पे हम क्लीन और रूम डिज़ाइन पढ़ेंगे। आगे हम बात करेंगे HVAC ड्राफ्टिंग की। तो HVAC ड्राफ्टिंग में मेरे ऑलरेडी वीडियो आ रहे हैं, तो सबसे पहले इसके बेसिक्स पे वीडियो मैं अभी बना रहा हूँ। एल्बोस कैसे बनाते हैं, रिड्यूसर कैसे बनाते हैं, डैम्पर्स हो गए, कैनवास क्लोथ, अभी इस पे मैंने वीडियो नहीं बनाया है। रिड्यूसर पे मैंने वीडियो बना दिया है, एल्बो पे वीडियो बनाया हुआ है। तो पहले इसके बेसिक्स के बारे में हम सीखेंगे, ड्रॉ कैसे करते हैं, उसके बाद हम प्रोजेक्ट करना शुरू कर देंगे। उसके बाद हम चिल्ड वाटर पे भी इसके प्रोजेक्ट करना शुरू कर देंगे HVAC ड्राफ्टिंग में। और उसके बाद सबसे लास्ट में हम रिविट की बात करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आजकल रिविट पे बहुत सारा काम हो रहा है। तो ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और आगे की वीडियो दोस्तों देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोज मिलते रहें।